बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे भाई, पहले ये गाड़ी चेक करें। प्यारे भाई, गाड़ी चेक कर रही है, गाड़ी कितना धुआं मार रही है। एक मेरे पास कस्टमर आया है, उसने कहा उस्ताद जी गाड़ी का रिंग पिस्टन डाल दो। गाड़ी दे के वो चला गया। मेरे प्यारे भाई, वीडियो बनाने का मकसद होता है आपको अच्छी सी अच्छी हर तरीके की मालूमात देना, आपके लिए वीडियो अच्छी बना के मालूमात देना है। मेरे प्यारे भाई, वीडियो आपने पूरी देखनी है। प्यारे भाई, इंजन में एल, गाड़ी इंजन का एल खाए तो लाजमी नहीं है गाड़ी का रिंग पिस्टन खत्म है। मेरे प्यारे भाई, रिंग पिस्टन भी खत्म होता है तो गाड़ी एल खाती है। इसके अंदर एक और मसला आ जाता है, इशू आ जाता है, वो भी आपके साथ आपको बताऊंगा। मेरे प्यारे भाई, वो मसला आता है तो हम मैकेनिक लोग हम भी रिंग पिस्टन डाल देते हैं, गलत है। मेरे प्यारे भाई, ये हुंडा CD70 मोटर बाइक, 100 में से 70% रिंग पिस्टन खत्म नहीं होता तो कस्टमर रिंग पिस्टन डलवा देता है 8,000, 7,000, 5,000 खर्चा करके। मेरे प्यारे भाई, पहले गाड़ी को चेक करवाया आया कि इसका रिंग पिस्टन खत्म है या नहीं खत्म है। मेरे प्यारे भाई, इसके 30% गाड़ियों के रिंग पिस्टन खत्म होते हैं, 70% गाड़ियों के रिंग पिस्टन ठीक होते हैं तो रिंग पिस्टन डलवा देते हैं। मेरे प्यारे भाई, पहले आपने चेक करवाना है। कैसे करवाना है चेक? इधर ले आओ भी कैमरा। ये पहले आपने कार्बोरेटर के 2 बोल्ट खोलने हैं। ये कार्बोरेटर आपने ऊपर से खोल लेना है। आगे ले बेटा, कैमरा आगे ले आ। प्यारे भाई, ये 2 बोल्ट खुल गए। एक कार्बोरेटर को अलहदा कर लेते हैं। मेरे प्यारे भाई, इसके अंदर आपने डालना है पेट्रोल। होता क्या है, रिंग है जो रिंग स्प्रिंग की तरह काम करता है। जैसे वो घसता जाता है वो ऊपर की तरफ उठता जाता है रिंग। वो जब वो उसकी लचक फुल खत्म हो जाती है, फिर आपने खोलना है प्लग। जिस टाइम रिंग की लचक बिल्कुल खत्म हो जाती है, आखिरी हद में आ जाता है तो गाड़ी का रिंग पिस्टन खत्म हो जाता है। ज्यादातर होता क्या है, ये देख लो, एल आ रहा है प्लग में। प्यारे भाई, होता क्या है, रिंग इसके चिपक जाते हैं, गाड़ी का एल क्रॉसिंग मार के सलेंसर से निकलना शुरू होता है स्टार्टिंग से। मेरे प्यारे भाई, पहले आपने पेट्रोल डाल लेना है। ये देख रहे हो प्यारे भाई, इसको अच्छे तरीके से पेट्रोल डालो। यहां से किक मारनी है आपने, पेट्रोल डालते जाना है। प्लग आपने खोल लेना है लाजमी। ये देख लें, अच्छे तरीके से किकें मारनी है। ये किकें लग गई, इसको प्लग को आपने कर देना है साफ। बेटा कार्बोरेटर लगाओ। प्लग अच्छे तरीके से आपने साफ कर देना है। प्लग साफ करके इसको आपने लगाना है। ऊपर से अच्छे तरीके से पेट्रोल से धोना है। जो रिंग गाड़ी के चिपके होंगे उसको पेट्रोल लगेगा, फरीकी के लगेगी, पेट्रोल लगेगा। वो रिंग के अंदर कार्बन होता है, वो कार्बन हट जाता है। ज्यादातर कार्बन आता है गलत एल की वजह से। गलत एल डालने की वजह से अक्सर रिंगों में कार्बन आ जाता है। क्रॉसिंग मारते हुए कार्बन आ जाती है रिंगों के अंदर, रिंग कार्बन के जरिए पे फंस जाते हैं। अब मैं ये नहीं कहता इस गाड़ी के रिंग पिस्टन नहीं खत्म। मेरे प्यारे भाई, ये है तरीका, मैं आपको तरीका मैंने बताया। ये तरीका है, इस तरीके पे गाड़ी को पहले चेक करवाना है। अगर इसका रिंग पिस्टन खत्म हुआ, मेरा वीडियो बनाने का मकसद है आप ही लाइव वीडियो के ऊपर देखें। अगर ये गाड़ी मार गई, धुआं मारना छोड़ गई, इसका रिंग पिस्टन बिल्कुल यस है। इधर ले आओ बेटा कैमरा, इधर ले आओ। मेरे प्यारे भाई,
आप देख रहे हैं गाड़ी धुआं बिल्कुल कम कर चुकी है। अब इसको एक ट्री मारता हूं, ये धुआं छोड़ गई, समझ लो रिंग पिस्टन इसका ठीक है। ट्री कहां पे मारनी है? यहीं पे मारनी है, गियर लगा के। ये ट्री लगानी थी थोड़ी सी गियर लगा के। ये लो मेरे प्यारे भाई, गाड़ी का धुआं खत्म हुआ। उसका 7,000 5,000 6,000 खर्चा भी बच गया। मेरे प्यारे भाई, जब भी रिंग पिस्टन डलवाए ऐसे पहले चेक करवाएं गाड़ी, ऐसे मैकेनिक को कह के पेट्रोल डलवाएं। डलवाने के बाद अगर आपकी गाड़ी धुआं मारती तो समझ लो रिंग पिस्टन खत्म है। अगर धुआं छोड़ जाए तो आप मुझे दुआओं पे याद करना है। ओके कर, डन कर, कैमरे को बंद कर।